हेलो ब्यूटीफुल एंड पावरफुल लेडीज, कैसी हैं आप। आज मैं आपको बारिश में मेहंदी कैसे हेयर में अप्लाई करते हैं वो मैं बताने वाली हूँ। विंटर में कैसे अप्लाई करते हैं उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा। गर्मियों में तो बहुत ही ईजिली हम लोग मेहंदी अप्लाई कर लेते हैं अपने हेयर में, बट बारिश में और विंटर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगती है कोल्ड की। तो आज मैं आपको वही बताने वाली हूँ, तो देरी नहीं करते हैं, चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने पानी गैस पे चढ़ा दिया है, 1 कप पानी ले लिया है और उस पर 2 चम्मच चाय की पत्ती डाल देंगे। मेहंदी हमेशा कॉफ़ी या चाय के पानी में ही भिगोना चाहिए, कभी नॉर्मल वाटर में नहीं भिगोना चाहिए, और पानी भी फिल्टर का या फिर बॉइल्ड वाटर हो। अब यहाँ पे मैंने कॉफ़ी आधा टीस्पून ऐड किया है, क्योंकि कॉफ़ी भी गर्म होती है, कॉफ़ी की तासीर गर्म होती है, इसलिए मैंने यहाँ पे आधा चम्मच कॉफ़ी भी ऐड किया है, और कॉफ़ी से कलर भी अच्छा आता है बालों में। यहाँ पे मैंने हर चीज़ अपने बालों के अकॉर्डिंग पानी, कॉफ़ी एंड चाय की पत्ती ऐड करी है, क्योंकि मेरे बाल मीडियम हैं। आप अपने बाल के अकॉर्डिंग, अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप उसी के अकॉर्डिंग पानी लीजिएगा, चाय की पत्ती डालिएगा और कॉफ़ी ऐड करिएगा। फिर इसको अच्छे से पका लेंगे ताकि हर चीज़ अच्छे से पानी में मिक्स हो जाए। नेक्स्ट उसके बाद 4 लौंग ले लिया है। लौंग की भी तासीर गर्म होती है, तो जिससे कि मेहंदी नुकसान नहीं करेगी, आपको कोल्ड नहीं होगा। चाहे बारिश में आप लगाइए, चाहे विंटर में मेहंदी अप्लाई करिए, तो जब भी बारिश और विंटर में मेहंदी अप्लाई करिए तो मेहंदी के पानी में लौंग जरूर डाल दीजिए और उसको अच्छे से बॉईल कर लीजिए। नेक्स्ट पानी को जब बॉइल्ड होने लगे तो गैस बंद करके पानी को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। दूसरी तरफ आयरन पॉट लेते हैं, आयरन पॉट पे मेहंदी डालते हैं। आयरन पॉट मीन्स लोहे का बर्तन, लोहे के बर्तन में ही हमेशा मेहंदी भिगोनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने नुपुर मेहंदी ली है। नुपुर मेहंदी के बारे में मैंने कई वीडियोस बनाए हैं और डिटेल्स में बताया कि क्यों मैं नुपुर मेहंदी ही यूज़ करती हूँ, क्योंकि नुपुर मेहंदी में 9 हर्ब्स होते हैं। वो 9 हर्ब्स है हिबिस्कस, ब्राह्मी, सिकाकाई, मेथी, नीम, जटामांसी, एलोवेरा, भृंगराज, आंवला। नेक्स्ट यहाँ पे पानी जब गुनगुना रहे, ना ही ठंडा हो ना ही बहुत गर्म हो, जब मीडियम में रहे यानी इट मीन्स गुनगुना रहे, तब हम मेहंदी को में मिक्स करेंगे और मेहंदी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि किसी भी तरीके का कोई लम्प्स ना पड़े। और ठीक रखेंगे, ना ही बहुत थिन रखेंगे, इट मीन्स ना ही बहुत ही पतली रखेंगे, ना ही बहुत ही मोटी रखेंगे, मीडियम रखेंगे ताकि बालों में अच्छे से अप्लाई कर सके, इधर उधर ना गिरे, आपके कपड़े भी ना खराब हो। अब मेहंदी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इतनी अच्छे से मिक्स करेंगे कोई भी किसी तरीके का मेहंदी में लम्प्स ना पड़े, स्मूथ और सॉफ्ट हो। अब ये मेहंदी पूरी तरीके से रेडी हो गई है। और हाँ, इसको ओवरनाइट नहीं रखेंगे, इसको तुरंत का तुरंत अपने हेयर में अप्लाई करेंगे। यहाँ पे मैंने 3 ब्रश ले रखे हैं, इन तीनों ब्रश से ही मैं मेहंदी अपने बालों में अप्लाई करती हूँ। मेहंदी अप्लाई करने से पहले अपने बालों को कॉम्ब कर ले, और बीच की मांग निकालते हैं तो बीच की निकाल लीजिए, या साइड की निकालते हैं तो साइड की निकाल लीजिए। मैंने यहाँ पे बीच की मांग निकाली है। मेरे कुछ बाल जो वाइट है वहाँ से मैं स्टार्ट करूँगी अपने हेयर में मेहंदी लगाने को। और हाँ, स्कैल्प में मेहंदी नहीं लगाऊंगी, क्योंकि बारिश का मौसम है। स्कैल्प में मेहंदी लगाऊंगी तो मेहंदी की तासीर ठंडी होती है, तो उससे ठंडक सर के अंदर पहुँच सकती है, और जब ठंडक सर के अंदर पहुंचेगी तो कोल्ड भी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जड़ को छोड़ के बालों की ऊपरी सतह पे ही अप्लाई करेंगे। कभी भी अपने बालों पे कलर मत अप्लाई करिएगा। मेरे जितने भी बाल वाइट हुए हैं वो सिर्फ और सिर्फ कलर की वजह से ही हुए, क्योंकि कलर में केमिकल मिक्स होता है। जिस तरह मैंने बालों को फोल्ड करके जूड़ा बनाया है, उसी तरह आप भी बालों को फोल्ड करके जूड़ा बना लीजिएगा, और धीरे धीरे थोड़े थोड़े से बाल लेके फोल्ड करते जाइएगा, तो इजली आपके बालों में पूरी मेहंदी लग जाएगी। और फिर इसको 2 घंटे तक अपने बालों में रखिएगा।
ये देखिए पूरी मेहंदी मैंने अपने बालों में अप्लाई कर ली है। अब इसके ऊपर एक पॉली बैग लेंगे और पॉली बैग से कवर कर लेंगे। 2 घंटे तक इसको रखेंगे। उसके बाद नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेंगे। देखिए वॉश करने के बाद कितनी ही सॉफ्ट और शाइनी और स्मूथ हेयर लग रहे हैं, जबकि अभी पूरी तरीके से सूखे नहीं है, अभी गीले बाल हैं। और जब ये सूख जाएंगे तो और भी शाइनी, स्मूथ और सिल्की लगेंगे। अब ये देखिए यहाँ पे बाल मेरे पूरी तरीके से सूख गए हैं और कॉम्ब करने के बाद कितने सॉफ्ट, शाइनी और कलर भी कितना अच्छा आया है। और ट्रस्ट करिए मेरी एक भी छींके नहीं आई इसको मेहंदी को अप्लाई करने के बाद। और मैं हमेशा बारिश में ऐसे ही अप्लाई करती हूँ मेहंदी अपने बालों में। सो प्लीज आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो फटाफट लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी प्रेस करना ना भूलें। तो और जितने भी नए व्यूअर्स आए हैं वो भी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। टिल देन बाय।